हाय दोस्तों, मैं हूं विनायक। तो आज हम देखेंगे कि आरआरबी एनटीपीसी में टाइपिंग कैसे होती है, हाफ मिस्टेक और फुल मिस्टेक क्या है, स्पीड कैसे कैलकुलेट करते हैं और लास्ट में देखेंगे कि आपका टाइप टेस्ट कब तक हो सकता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। मैं आरआरबी एनटीपीसी 2024 वाली ग्रेजुएट और अंडर ग्रेजुएट दोनों की टाइपिंग क्वालिफाई हूँ और ये रहा मेरा स्कोर कार्ड। 2024 ग्रेजुएट का टाइपिंग 28 दिसंबर को था, लेकिन रिज़ल्ट के बाद सिर्फ और सिर्फ 13 दिन ही दिए थे आरआरबी वालों ने। अगर आप में से कोई रिज़ल्ट के बाद टाइपिंग प्रैक्टिस शुरू करने की कोशिश कर रहा है तो सावधान रहिए, ये गलती आप मत करिए। ग्रेजुएट में 28 दिसंबर वाली टाइपिंग को रीशेड्यूल करके 11 फरवरी रखा था, क्योंकि उसमें कुछ लंबा पैसेज दिया था। तो आरआरबी की ऑफिशियल नोटिस देखते हैं। तो ये है टाइपिंग की ऑफिशियल नोटिस। इसमें फर्स्ट पॉइंट है, आपको इंग्लिश या हिंदी में टाइपिंग करनी है। इंग्लिश में 300 वर्ड और हिंदी में 250 वर्ड। सेकेंड पॉइंट है, इंग्लिश आपकी डिफ़ॉल्ट लैंग्वेज रहेगी और हिंदी में आपको कृतिदेवी या मंगल फॉन्ट से प्रैक्टिस करनी है। नेक्स्ट है, आपको टाइपिंग का प्रोसेस जो एग्ज़ाम में होगा, पहले आपको 1 मिनट का प्रैक्टिस सेशन दिए, उसमें आप कीबोर्ड के कीज़ की वर्किंग कंडीशन देख लीजिए। नेक्स्ट 1 मिनट का ब्रेक होगा, फिर आपका रियल टाइपिंग एग्ज़ाम स्टार्ट होगा जो कि 10 मिनट का होगा। फोर्थ है, आप पैसेज कंप्लीट करके रीटाइप कर सकते हो। ये अगर कोई कैंडिडेट एक बार भी पैसेज कंप्लीट ना किया हो तो उसकी टाइपिंग इवेलुएट नहीं होगी, वो अपने आप डिस्क्वालीफाई होगा। नेक्स्ट है, आपकी मिस्टेक के बारे में बताया है। टोटल मिस्टेक्स आपके काउंट होंगे इस प्रकार से: नंबर ऑफ़ फुल मिस्टेक्स प्लस नंबर ऑफ़ हाफ मिस्टेक डिवाइडेड बाय 2 इज इक्वल टू आपके टोटल मिस्टेक्स बनेंगे। जैसे कि आपने किया है 20 तो फुल मिस्टेक्स और 20 हाफ मिस्टेक, यानी ये बनेंगे 20 प्लस 20 डिवाइडेड बाय 2 जो 10 और इज इक्वल टू आपके 30 टोटल मिस्टेक बनेंगे। अब हम स्पीड कैसे कैलकुलेट होता है ये देखेंगे। टाइपिंग में सारा खेल की स्ट्रोक पर है। की स्ट्रोक यानी आपने कितने कीज प्रेस किए हैं, इसमें आपके स्पेस शिफ्ट सारे इंक्लूड होंगे। चलिए, तो स्पीड कैलकुलेट करने के लिए एक एग्जांपल देखते हैं। जैसे कि आपने 2000 की स्ट्रोक टाइप किए हैं, तो आपके वर्ड्स बनेंगे 2000 डिवाइडेड बाय 5 इज इक्वल टू 400 वर्ड्स बनेंगे। अभी पिछले बार का देखेंगे, जो कि 30 टोटल मिस्टेक्स बने थे आपके। 400 वर्ड्स आपने टाइप किए हैं, उसका 5% नेगलेक्ट किया जाएगा जो कि 20 है। तो आपके फाइनल मिस्टेक्स बनेंगे 30 माइनस 20, 10 फाइनल मिस्टेक्स होंगे आपके। अभी इसे एक फार्मूला में ऐड करना है, जो टाइपिंग स्पीड इज इक्वल टू नंबर ऑफ टोटल वर्ड्स माइनस फाइनल काउंट मिस्टेक्स इंटू 10 डिवाइडेड बाय आपका टाइम। तो 400 वर्ड्स टाइप आपने किए हैं, माइनस फाइनल काउंट मिस्टेक्स है आपके जो 10 बने हैं, और इसी को इंटू 10 करना है, करके डिवाइडेड बाय आपको जो टाइम दिया है 10 मिनट उससे डिवाइडेड बाय करना चाहिए, जो कि बनेगा 400 माइनस 100 बनेगा 10 इंटू 10 और डिवाइडेड बाय 10, और जो बचेगा 300 डिवाइडेड बाय 10, और ये होगा 30 वर्ड्स पर मिनट आपका स्पीड जो चाहिए। तो इस तरह स्पीड कैलकुलेट होता है। अभी नेक्स्ट देखेंगे कि मिस्टेक्स क्या होते हैं, कौन कौन से मिस्टेक्स होते हैं। फर्स्ट आता है फुल मिस्टेक्स में आते हैं स्पेलिंग मिस्टेक, जैसे कि सोहन था, आपने लिखा SAHAN, एक फुल मिस्टेक मानी जाएगी। ओमिशन ऑफ वर्ड्स, फॉर एग्जांपल के लिए आई हैव टू गो की जगह आपने लिखा आई हैव गो, तो भी एक फुल मिस्टेक मानी जाएगी। रिपीटेशन ऑफ अ वर्ड, सेम जैसे कि दो बार आपने लिखा टू टू या गो गो, किसी भी वर्ड्स को आपने दोबारा लिखा तो ये भी आपका एक फुल मिस्टेक्स माना जाएगा। और उसी तरह किसी भी एक लाइन पैसेज की एक लाइन को दोबारा या आपने छोड़ दिया हो तो ये भी आपका एक फुल मिस्टेक्स मानी जाएगी। तो अभी देखते हैं हाफ मिस्टेक्स क्या होती है, कौन कौन से होते हैं। स्पेसिंग एरर, जैसे कि आपने स्पेस नहीं दिया लगाया या फिर एक एक्स्ट्रा स्पेस टाइप कर दिया तो ये आपका एक हाफ मिस्टेक बन जाएगा। वर्ड कैपिटलिज्म, जैसे कि स्मॉल लेटर को आपने कैपिटल लेटर बना दिया और कैपिटल को स्मॉल, तो ये भी आपका हाफ मिस्टेक बन जाएगा।
पंक्चुएशन एरर, जैसे कि आपका कॉमा फुल स्टॉप की जगह आपने नहीं दिया, एक्स्ट्रा लगा दिया या उसकी जगह दूसरा पंक्चुएशन लगा दिया, तो ये भी आपका हाफ मिस्टेक बन जाएगा। और लास्ट में आता है पैराग्राफ स्टार्ट होने से पहले आपने स्पेस दिया है या नहीं, ये भी आपका हाफ मिस्टेक में आ जाएगा। तो लास्ट में आते हैं कि आपका टाइपिंग टेस्ट कब हो सकता है। तो ये है 30 सितंबर के आसपास आपका टाइपिंग टेस्ट हो सकता है।